Namaskar, Sabko. Very good morning, everyone. Before I start, I've been speaking at various forums since the last 6-7 years, and I want to. ये पहली बार है 6 साल में जहाँ पे मैं एक renewable nodal agency को और एक electrical nodal agency को मैं साथ में देख रहा हूँ. This is amazing. I know Mr. Anand, I know Mr. Dilai personal level maybe, and they're remarkable people. So I just want to congratulate the vision that you both have in building Chandigarh as one of the solar cities. And Mr. Dilai is absolutely correct that as an industry person also, when we represent Chandigarh on an India platform, sir, Chandigarh definitely is a modern city. And a lot of central ministers also take examples of the city of what it has done in these all many years. So once again, sir, thank you so much for your vision and your coordination. We really appreciate that. Secondly, I was just seeing yesterday that the whole agenda of this forum was the future of solar power in Punjab and Haryana. I was speaking at a conference 15 days back, and there was a very interesting analysis that came to me. If you see about in 2009-2010, India's installed capacity was roughly around 280 to 290 gigawatt. If you see after 10 years, the installed capacity stands at 350 gigawatt. That comprises all thermal, solar, wind, biomass, all the kinds of energy mix. And in these 10 years, the land grid connectivity of solar stands at 33 gigawatt as of date. So that means in the last 10 years, the vision of India has been very clear in promoting sustainable energy. So that in itself, a lot of countries, when we talk about COP, when we talk about the International Solar Alliance, India has actually walked the talk. जब आपने 50 गीगावाट और ऐड किया उसमें से आप 80% सोलर ऐड कर रहे हैं एंड वी बीन पार्ट ऑफ दैट. हमने 2 गीगावाट सोलर ग्रिड कनेक्ट हम कर चुके हैं भारत में हटेक पावर के थ्रू. हमने सबस्टेशंस बिल्ड किए हैं इंडिया में एंड वी सीन दैट चेंज. कमिंग टू वन ऑफ माय फेवरेट टॉपिक्स एंड आई बिकम लिटिल फिलोसफिकल इन दिस. 2013 आई वॉज एट अ साइट and that was Bharat ka kuch chune rooftop solar plant lag raha tha Gujarat mein aur maine us cheez ko ye dekha ki wahan pe solar panels nahi bole ja rahe the 2013 mein. People were saying that I was talking to the contractor who was working, he was saying plato ko niche se upar humne dalna hai. Aur aaj hum 2019 mein, when I do a awareness program in a school, 9th class ki ladki, usko ye pata hai ki ji on-grid system kya hai, off-grid system kya hai, ye Bharat ne achieve kiya hai. 2013 mein jisko solar panel ko plates bolte the rooftop mein, aaj itni awareness humne create ki, aur I think it is a collective effort of all the industry and the government. It has been a collective effort where we've realized that renewable energy is the future and it's the way forward. Secondly, if you analyze, as an engineer, if you analyze बहुत in depth में अगर आप जाके एक चीज note कीजिए, अनंत साहब ने बहुत अच्छी तरीके से बात की, जैसे 100% आ रही नहीं हो सकता, 80% की वो focus कर रहे हैं, target कर रहे हैं. अगर आप पूरा depth में जाएंगे, आप अपने घर पे thermal नहीं लगा सकते, आप अपने घर पे hydro नहीं लगा सकते, आप अपने घर पे विंड लार्ज विंड नहीं लगा सकते, बायोमास नहीं लगा सकते. अगर आप एक चीज देखेंगे तो मदर नेचर ने सोलर को हमेशा रूफटॉप पे बनाया है. इट इज द ओनली पावर विच इज डिस्ट्रीब्यूटेड इन नेचर, जिसको हम डिस्ट्रीब्यूटेड बोलते हैं. तो अगर हम बिल्कुल एकदम कोर फिलोसफी में जाते हैं तो सोलर जो था, जो रूफटॉप था सोलर, वो ऑलवेज मेंट टू बी ऑन द रूफटॉप ही था. इट वॉज ऑलवेज मेंट, जब हम वी वर पार्ट ऑफ एनएसएम, जब हमने 2011 में भी जो यूटिलिटी स्केल 2 मेगावाट हमने जब किया, तब भी हमको इस चीज की क्लैरिटी थी कि जो सोलर है
ये रूफटॉप्स पे कामयाब होगा। और जो कि चंडीगढ़ सरकार ने क्रेस्ट के द्वारा और यूपी सरकार ने जब कंपलसरी किया है कनाल के घरों में, और उन्होंने प्रूफ किया इस चीज को कि ये घरों में और इंस्टीट्यूशंस में दिस इज मेंट टू बी देयर। जब हम रूफटॉप की स्थिति देखते हैं भारत में, अभी हम सिर्फ 4 गीगावाट पे पहुंचे, 40 गीगावाट का टारगेट है। अगर आप इफ यू डिवाइड 100 गीगावाट, 60 गीगावाट इज टू बी इंस्टॉल्ड ऑन लैंड एंड 40 गीगावाट इज टू बी इंस्टॉल्ड ऑन द रूफटॉप्स, and we still 3 to 4 gigawatt there. And wonderful point raised by Mr. Dalai is that it is a combination of industries and the government coming together, we can make this success. The topic of the discussion was the future. We launched Hartek Solar almost 4 years back, the rooftop solar division, focusing only on rooftops. हमारा फोकस, और मैं आप लोगों को बहुत खुशी से, और इट टेक्स मी यू नो इमेंस प्राइड टू शेयर दिस विद यू, दैट हमारा फोकस ये लास्ट 1.5 साल में, हमने 2 साल C&I बहुत काम किया, लास्ट 1 साल में दलाई साहब के साथ बैठा था, मैं उनसे पूछ रहा था, मैंने कहा सर ज्यादा से ज्यादा लोगों को हम कैसे इंपैक्ट कर सकते हैं। उन्होंने बहुत खूबसूरत बात की मुझे, कहते तुम ज्यादा से ज्यादा लोगों को तब इंपैक्ट करोगे जब आप गुरुद्वारे हैं, मंदिर हैं, स्कूल्स हैं, कॉलेजेस हैं, इनको अप्रोच कीजिए, इनको अवेयरनेस कीजिए। आप देखिए कितनी गहरी बात की इन्होंने। जब आप एक स्कूल में सोलर प्लांट लगाते हैं 50 किलोवाट या जो जितना भी आप लगाते हैं 10 किलोवाट, दो चीजें आप करते हैं कॉलेज में, आप जब लगाते हैं दो चीजें आप कर रहे हैं, एक तो आप उस स्कूल को क्लीन सस्टेनेबल पावर दे रहे हैं, दूसरी जो वो बच्चे हैं उस स्कूल में उस कॉलेज में उनको उस चीज की अवेयरनेस हो रही है। हमने कई कॉलेजों में लगाया है पंजाब में, हरियाणा में, एंड वी वेरी फॉर्चुनेट। बच्चे आके पूछते हैं जी ये क्या लग रहा है, सोलर पैनल है, इसकी क्या टेक्नोलॉजी है, टीचर्स को एजुकेशन मिलती है, टीचर्स बताती है विच इज द फ्यूचर। हमने लास्ट 1 साल में ऐसी संस्थाओं के साथ हम जुड़े हैं, CSR हमारा जो हटे ग्रुप का जो CSR विंग है, हम ऐसे ऐसे हमने मोहाली में, अगर कोई यहाँ से मोहाली से बिलोंग करता है तो यहाँ पे एक ज्योति स्वरूप करके आश्रम है खरड़ में, वहां पे हमने 10 किलोवाट का सोलर लगाया। छोटे छोटे बच्चे हैं, छोटे छोटे बच्चे, उन्होंने वो सोलर प्लांट देखा कि कैसे लगता है ये चीजें। हमारा लास्ट ईयर का जो हटेक सोलर का फोकस रहा है कि हम कंज्यूमर तक कैसे पहुंच सकते हैं, हम वो कंटिन्यू करेंगे, हम अपना एफर्ट उस चीज को। C&I एक रेगुलर चीज है, हरियाणा में पॉलिसीज है, पंजाब में पॉलिसीज है, आजकल हम इकोनॉमिक स्लोडाउन की भी बात करते हैं तो इंडस्ट्रीज यू नो इट्स टेकिंग देयर ओन टाइम टू फाइनलाइज बिकॉज ये कैपिटल एक्सपेंस है, अगर उन्होंने रेस्को या BOT मॉडल में जाना दैट्स अ सेपरेट केस। बट मैं इस प्लेटफॉर्म पे जितने भी इंडस्ट्री के मेरे दोस्त हैं, यहाँ पे सोलर पैनल से मेरे को कई लोग दिख रहे हैं, कई लोग EPC से मेरे को दिख रहे हैं, कई लोग इन्वर्टर मैन्युफैक्चर से दिख रहे हैं, मैं सबको एक ही रिक्वेस्ट करना चाहूंगा, आजादी के बाद भारत बहुत लंबा डेवलपमेंट की जब हम बात करते हैं, इट हैज कम अ रियली लॉन्ग वे। ये टाइम है, हम बात करते हैं कि जी 5 ट्रिलियन इकोनॉमी की। आई वॉज रिसेंटली एट अ गैदरिंग वेयर गडकरी साहब थे, वहां पे आई वॉज रिप्रेजेंटिंग PhD चेंबर्स ऑफ कॉमर्स, उन्हें बहुत अच्छी बात बोली, $80 ट्रिलियन इकोनॉमी है जी पूरी दुनिया की, जब हम बात करते हैं उसमें से US नंबर 1 पे 18 ट्रिलियन पे बैठा है, या 18% कॉन्ट्रीब्यूट करता है 80 ट्रिलियन का। हम $3 ट्रिलियन की जब बात करते हैं, $5 ट्रिलियन की बात करते हैं, उन्होंने बहुत अच्छा एग्जाम्पल दिया, कहते इट इज लाइक एक बच्चा, अगर 30 बच्चे हैं क्लास में तो एक बच्चे का जब रैंक 25th नंबर पे आता है तो उसको बहुत इजी होता है कि टॉप 5 में जाना, उसके पॉसिबिलिटीज ज्यादा है। जो ऑलरेडी सेकंड पे बैठा है, जो ऑलरेडी थर्ड पे बैठा है, उसको रिटेन करना मुश्किल है। तो एक भारत है जो ग्रो करेगा इन द ईयर्स टू कम। और मेरा लास्टली विदाउट आई थिंक देयर आर अदर पीपल आल्सो हु हैव टू शेयर द व्यूज, मेरा सबसे बस एक ही रिक्वेस्ट है, सबसे मैं हर एक पोडियम पे एक ही चीज बोलता हूं सब लोगों को कि जब तक हम एकजुट होंगे तभी ही
Bharat grow karega. And you know, people say that globally, people say India is a country for billion problems. I say India is a country for billion opportunities. Thank you so much, everyone.